हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल आई। आई के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि आई की जो साउंड होती है, जो फोनिक साउंड है आई का, वो ई होता है। आई में से हमारी फोनिक साउंड ई की आवाज़ आती है। तो लेट्स स्टार्ट। जैसे आई डी इड बन जाता है। तो पहले हम कुछ वर्ड्स करेंगे ज्वाइंट करके कि इनको पहले कैसे हम बोलना सीखते हैं। जैसे आई डी इड, इड वर्ड्स की जो अब हम वर्ड पढ़ेंगे उसमें से इड की आवाज़ आएगी। लास्ट में जो साउंड है हमारी रैमिंग साउंड है वो इड की आवाज़ आएगी। तो एम आई डी मिड, आर आई डी रिड, KID किड, LID लिड। नेक्स्ट है हमारा इग, इग वर्ड्स कि हम जो भी अब ये वर्ड्स पढ़ेंगे उसमें हमारी इग की साउंड आएगी। जैसे BIG बिग, DIG डिग, WIG विग, PIG पिक, MIG मिग। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट इब, IB इब, इब वर्ड्स। अब इब वाले वर्ड्स से हम वर्ड्स को पढ़ेंगे। BIB बिब, FIB फिब, NIB निब, RIB रिब। इस तरीके से हमारे ये फोनिक साउंड्स आई के कुछ ये वर्ड्स हैं कि इम वाले वर्ड्स हैं। DIM डिम, HIM हिम, RIM रिम, SIM सिम। उसके बाद है इट, जिसकी रैमिंग वर्ड्स आएगी इट, HIT हिट, PIT पिट, LIT लिट। इस तरीके से हम इन सब वर्ड्स को याद कराते हैं। जितना आप बच्चों को बुलवाओगे उतना ही बच्चों को जल्दी याद होगा। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट वर्ड्स कि IP इप, कि हमारे इप वर्ड से कौन कौन से वर्ड्स बनते हैं। SIP सिप, DIP डिप, HIP हिप, LIP लिप। इस तरीके से इप के वर्ड्स बन गए। उसके बाद है हमारे इश वाले वर्ड्स की इसकी साउंड किस में से आती है। FISH फिश, DISH डिश, WISH विश। इस तरीके से हम बच्चों को बोल बोल के इनको याद कराते हैं। लास्ट वर्ड्स हमारा रह गया है ILL इल, ILL इल वर्ड्स वाले। जैसे इनकी भी हम रैमिंग वर्ड्स पढ़ लेते हैं। HILL हिल, BILL बिल, WILL विल, TILL टिल। इस तरीके से हम बच्चों को सारे वर्ड्स की आई के साथ जो भी हमारा कॉन्सोनेंट वर्ड से जुड़ा हुआ है उनमें से हमारी कैसे साउंड आती है वो सब हम इनमें पढ़ते हैं। उसके बाद है हमारा कुछ रैमिंग वर्ड्स ही हैं कि हम इनको कैसे मैच करेंगे और बोल बोल के इनको बच्चों को याद करवाएंगे। मैच द वर्ड्स दैट रैम। अभी हमने ये सभी पढ़े हैं। तो इस तरीके से ही हमें जो सेम साउंड से आती है लास्ट में बोलने में जो सेम साउंड आती है उसी के साथ हम इनको मैच करेंगे। जैसे MID मिड, इड की आवाज़ आ रही है रैमिंग वर्ड्स में, तो MID मिड को हम करेंगे KID, इधर से बच्चे को ढूंढवाए और KID किड के साथ ऐसे मैच कराएं। ओके। उसके बाद है PIG पिग। अब यहाँ पर इग की रैमिंग वर्ड्स आ रही है हमारी। PIG पिग को हम मिलाएंगे BIG
बिग। इस तरीके से आप अपने बच्चे को मैच भी करवा सकते हैं और बच्चे को बोलना भी सिखा सकते हो। नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ आई से हम मैच द वर्ड्स विद पिक्चर। अब इधर पिक्चर बनी हुई है और बीच में हमने वर्ड्स लिखे हुए हैं। इन वर्ड्स को हमें पिक्चर के साथ मैच करना है कि कौन सी पिक्चर का कौन सा वर्ड्स है, कि कौन सी पिक्चर से स्टार्ट होता है, वो लेटर से स्टार्ट होता है। जैसे वर्ड्स है हमारा PIN, पिन। तो पिन, अब हमारी पिन के साथ इसको हम इस तरीके से मैच करेंगे। हमारी पिन ये बनी हुई है, ड्रॉ की हुई है, तो इधर हम पिन के साथ इसको मैच करवाएंगे बच्चे से। और उसके बाद है हमारा LID, लिड। लिड होता है ढक्कन, ढक्कन को हम लिड बोलते हैं, LID, लिड, इस तरीके से। उसके बाद है FIG, फिग। फिग को हम फिग के साथ ऐसे मैच करेंगे। ऐसे हम अपने पिक्चर्स के साथ बच्चे को करवाएंगे ताकि बच्चा एंजॉय करते हुए इन सब को करे। नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ वॉवल आई। साउंड ऑफ वॉवल आई के साथ हम करेंगे कि अब हम इतने सारे वर्ड्स पढ़ चुके हैं तो बच्चा अब अपने आप ही समझ जाता है कि हमें इनके अंदर क्या फिल करना है। तो अब साउंड ऑफ आई हमें इसके अंदर फिल करवाना है बच्चों को, कि बच्चों को वर्ड्स भी बोलना आ जाए और फिलअप भी आ जाएगा। P-G लिखा हुआ है तो क्या बन जाएगा, PIG, पिग। तो इधर लिखेंगे पिग। आगे TIP, टिप। इस तरीके से बच्चों को बोलना है कि इसके अंदर साउंड ऑफ आई को फिल करो और बोल बोल के इसको याद करो, तो बच्चा याद भी करेगा और लिखने में भी इंजॉय करेगा। FIG, फिग। DIP, डिप, इस तरीके से। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा स्पीक लाउड। स्पीक अलाउड द नेम ऑफ ईच पिक्चर। ईच पिक्चर given. If it has the sound of I, then color that picture. अब इधर ये पिक्चर ड्रॉ की हुई है मैंने। अब बच्चा थोड़ा सा इंजॉय भी करे, इंजॉय करते हुए करे तो मज़ा आ जाता है बच्चों को। काफ़ी मस्ती से भरे उसमें कलर करना तो बच्चों को पसंद है ही, तो वो इसे खूब मज़े से करेगा, इंजॉय करते हुए करेगा। अगर आप उसको इस तरीके से भी साउंड ऑफ आई को कराएंगे और उसको पता भी लग जाएगा कि कौन सा वर्ड्स हमारा आई से, आई की साउंड वाले कौन से वर्ड्स हैं। अब जैसे ये है हमारा काइट, KIT, काइट होता है, KITE, काइट। BELL, बेल। लीड, LID, लीड। मैंगो, मैंगो, ये है मैंगो। तो अब बच्चे को ये पता लग जाता है कि इनमें से हमारा कौन सा वर्ड्स आई साउंड वाला है और उसमें बच्चा खुश होकर कलर भी करेगा। तो बच्चों से इसके अंदर कलर भी कराइए। अब जैसे काइट है, काइट के अंदर हम आई साउंड है, तो अब इसको हम काइट को कलर करवाएंगे। बच्चा खूब इंजॉय करते हुए करेगा। उसके बाद है LID, लिड। तो लिड में भी हम ऐसे कलर करवाएंगे। आशा है आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो और जो पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू। हैव ए नाइस डे।